दोस्तों जब एक बंदर बगैर टिकट के बस में चढ़ जाता है तो उसे मार दिया जाता है और बेचारा और उसको बस से बाहर निकाल फेंक दिया जाता है। और इसी को देखो इसको मुस्कुरा मजाक उड़ाते हैं और बाप बंदर बेचारा रोता रहा और काम के तलाश में चला गया। जब काम मिल जाता है तो कभी जोमेटो में काम कर लेता है, कभी चाय बेचता है और कभी सफाई का काम करके एक नया बाइक ले जाता है। जब वो नया बाइक लेता है तो लोग उसके दंग रह जाते हैं। दोस्तों ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर लेना।